आप कंटेंट क्रिएटर हैं तो मैं आपको देने वाला हूँ 25 वाला साउंड इफेक्ट, जिससे आपकी वीडियो में चांद चांद लग जाएगी और आपके वीडियो होने के बहुत ज़्यादा चांस लग जाएंगे। तो बिना देरी की आइए स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोग के लिए मैं ऐसी वीडियोस बनाता रहता हूँ। Let's go. Help me. Help me.